हमारे गांव में माता जी की पूजा हो रही है। अभी नवरात्रि चल रही है। नवरात्रि के अंदर 7-8-9 बजे तक वो आराम से खेल रहा था और हल्की सी खांसी थी उसको। कोई वैसे भी कोई गंभीर कुछ नहीं, बीमारी ही नहीं थी, कोई बीमारी नहीं थी, एकदम से स्वस्थ था। हल्की सी खांसी थी। खांसी होने पे क्या है, खांसी की दवाई किराना CHC से लाई हुई थी, आधा ढक्कन उसको पिला दिया। पिलाने के बाद में वो सो गया। सोने के बाद में 3 बजे लगभग उसको चेत हुआ तो उसको 2 घूंट पानी की पिला दी। अब वो 5 बजे जैसे सब बच्चे उठते हैं स्कूल के लिए, उसको भी उठाया गया, देखा गया तो वो नहीं उठा, तो उसको थोड़ा बहुत ऐसे हिलाया विलाया गया तो वो बोले तो बेहोशी अवस्था में निकला। बेहोशी अवस्था में निकला। हमारे हरी जी डॉक्टर है, हमारे पास में ही है, हमारे गांव के डॉक्टर हैं, उनके पास लेके गए। तो हरी जी डॉक्टर है जो अपनी गाड़ी से साथ में सीकर गए। सीकर SK हॉस्पिटल में गए तो SK हॉस्पिटल में वहाँ के डॉक्टर ने उसको मृत घोषित कर दिया और हमने तो कुछ दिया भी नहीं, कुछ अलग से पिलाया भी नहीं। एक ही दवाई पिलाई, ये दवाई है। हमारे द्वारा जब शिकायत आई कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन जो सिरप है उससे बच्चों की स्वास्थ्य खराब हुआ, तो उसके तुरंत बाद हमारे जो ड्रग कंट्रोल ऑफिसर्स हैं उनके द्वारा सीकर, भरतपुर, झुंझुनू से गुणवत्ता की जांच हेतु नमूने लिए गए। उनको जांच हेतु प्रयोगशाला में जमा कराया गया। आगामी 3 दिवस के अंदर इनकी जांच रिपोर्ट आने की अपेक्षा है और उसी के बाद इसके बारे में विशेष खुलासा किया जा सकेगा। सर, ये जो सिरप है, इस सिरप को किस उम्र तक के बच्चों को दिया जा सकता है? इसको लेकर कोई गाइडलाइन है? इसके लिए DGHS की गाइडलाइन जारी हो रखी है, जिसके अंदर 5 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को यह नहीं दिया जाना चाहिए। यदि ये दिया जाता है तो उसके जो साइड इफेक्ट हैं जैसे डिजीनेस, ड्राउजीनेस, हेलुसिनेशन, ब्रीथलेसनेस, ये इस तरह के सिम्टम्स हैं, वो प्रेसिपिटेट हो जाते हैं जो कि बच्चे के स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक हैं। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।